महानदी उपरमुंड छत्तीसगढ़ में प्रबल वर्षा होछि आउ एहारी प्रभाव रे हीराकुद रे जलस्तर बढ़िबारे लागिछि। आज सकाळ 9टा सुधा हीराकुद रो जलस्तर 615.52 फुट थिबा बेले वर्तमान दुईटी गेट दे बन्या जल निष्कासित होछि। जलभंडार भितरु 4,77,290 क्यूसेक जल प्रवेश करुथबा बेले 68,915 क्यूसेक पानी निष्कासित होछि। उपरमुंडे प्रबल वर्षा होतिबारे महानदी पानी माड़ी आसुछि। आउ एसबुक दृष्टि रखी आज अपराह्न हीराकुद आउ किछि गेट खोलिबाकू निष्पत्ति नियाଯାଇଛି। जल संपद विभाग सर्वोच्च जंत्री भक्त रंजन महांती एने सूचना दैछथि। से कहछथि जे जो गेट खोलिबो ताहार पानी खाईरमाळ रे पहुंचबाकू 12 घंटा समय लागिबो। सेतेबेलकू तळमुंडरू जलस्तर कमी जाइथिबो। वास्तव में पाणीपाग विभाग मुताबक गतकाली महानदी उपरमुंडे प्रबल वर्षा होछि। महानदी उपरमुंडे 26 रु 37 सेमी वर्षा होइथिबारु महानदी रे एबे पानी बढ़िछि। प्रत्येक जिला मानकरे जे भले भाबरे एही लगाण वर्षा होइथिबारु जो क्षयक्षति होइछि सेमाने जेमिति राज्य सरकार ठारू सहायता पाइबे से नै राज्य सरकार पक्षकु जिला प्रशासन मानक पक्षरु हस्तगत करा जाइथिला। जहा फल रिलीफ कमिशनर मानक मध्य एक स्वतंत्र गठन आयोजन करा जाइथिला। एही स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर प्रेस विबृत्तिर आलोचना रे घोषणा करा जायछि जे प्रत्येक जिला मानकरे जहाँ भी एही लगाण वर्षा प्रभाव रे क्षयक्षति होइछि सब समस्यार समाधान करा जिवो बोली कहबा सहित केतोटी जिला मानकु सहायता मिलिबो ताहा घोषणा करा जायछि। आपण माने समस्त जानिचंती डीप डिप्रेशन होला तापरे लगाण वर्षा लागि रहला। पूरा राज्य रे आमे देखिलु प्राय 88 टी ब्लॉक अछि तो 100 मिलीमीटर तो वर्षा हिछि। विगत दिन मानकरे काफी वर्षा हवा द्वारा आमे वर्षा जनित प्राय 12टी जिल्ला रे क्षयक्षतिर रिपोर्ट पाइथिलु और से 12टी जिल्ला रे प्राय 82 ब्लॉक 264 पंचायत एवं 481 विलेज रे आमे वर्षा द्वारा माने प्रभावित होइछन्ति। सेमानक पई समस्त प्रकार पदक्षेप जिला प्रशासन लेछन्ति। सेतिकाई सफिशिएंट वार्निंग मध्य आमे देइथिलु कारण प्राय 4,000 ऊर्ध्व लोक को इवाकुएट करा जाइथिला। 103 जगह रे फ्री टेक्शन दिया जाइथिला और विभिन्न डैमेज रिपोर्ट करे जिला परमानेंट निर्देश देछि। से वर्षा पानी छाड़िला परे पदक्षेप नेबे हमकु जणाई। एटा होछि वर्षा जनित जो क्षयक्षति हिछि এবং ता पई पदक्षेप निया जाइछि। वर्तमान आसीबा महानदी सिस्टम रे जो बन्या आसीबा जो संभावना सृष्टि हिछि गतकाली लेट इवनिंग काम खबर मिला रात्रि सुधा समय जिला परमात्मा सचेतन करेथिलु। महानदी सिस्टम गत 7टी जिला जो रहिछि सेठी राताराती समस्त व्यवस्था करा जाइथिला। आज सकाळु सब जगह को प्राय 23 टी प्रोग्राम टी 8टी एनडीआरएफ टी एवं 62 गोटी फायर फाइटिंग टीम जेटा डीजी फायर सर्विसेज दैछथि आपको पठा जाइछि। एमे सब बड़ कथा हला ए जो अंचल गुलिका रहिछि सेठी हमर जो जिला प्रशासन मैंने अच्छे से जिलापाल मैंने से चेष्टा करी गतकाली सुधा विभिन्न अंचल को गस्त कर भंडारण पकड़ पेट्रोलिंग कर तलिया अंचल जो गाँव गुड़िक रही दरकार पड़े से इवाकुएसन करने व्यवस्था कर। आज से अंचल गुड़िक वर्षा प्रायतः ना। इनफैक्ट आज ओडिशा रे केवल सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा और किसी वेस्टर्न डिस्ट्रिक्ट को छाड़ीदे आमर अन्य जगह वर्षा प्रायतः ना। तो वर्षा कमी आसंता काली मध्य वर्षा बार सूचना अच्छी काम आगे वर्षा करे। ता छड़ा आमर जोटा बरमूल गतकाली हाइस्ट थिला पानी सेटा इतिमध्य रिसीड हेछि। आपण माने जल संपद विभाग निकट सूचना पाइछन्ति एवं आज मुंडळे रे जल प्रभाव बढ़ी। वर्तमान प्राय 8 लाख क्यूसेक आमे क्रॉस करिछु 10टा बेले और आशा करा जाउछि सेठी 9 लाख मध्य क्रॉस करिवो। दरकार पड़े आमे तामे विषय मध्य सूचना देबो। मुंडली पानीटा क्रॉस करिया परे 12 घंटा भीतर आपण जानते पड़िया अंचल जगतसिंहपुर और केन्द्रापड़ा तथा पुरी रही अंचल पहुँचे। तो से समस्त जिलापाल को सतर्क हो रहा कर सब जगह अफिसर्स मान मोबिलाइज कर सब डिपार्टमेंट बछा बछा अफिसर्स मान को जॉइंट पेट्रोलिंग करने पुलिस मजिस्ट्रेट समस्ते मिसिकी हईदारीपुर पकेट्स ERA मेंबर्स अन्य स्टेक होल्डर्स गाँव लोक मान सहायता आम समस्त पदक्षेप नौचु। समस्त को दरकार पड़े इवाकुएट कर स्कूल बिल्डिंग्स और अन्य साइक्लोन फार्सिंग रखा
ଦରକାର ପଡ଼ିଲେ ତାଙ୍କୁ ତୀବ୍ର ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ କରାଯାଇଛି ଡଙ୍ଗା ଖାଦ୍ୟ ଦିଆଯିବ। ଡଙ୍ଗାର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଇଛି ସବୁ ଅଞ୍ଚଳରେ ଯେତିକି ଡଙ୍ଗା ଅଛି ତାକୁ ନବୁଲାଇଜ୍ କରି ଉଦ୍ଧାର କରିବା ପାଇଁ ଲଗାଇବା ପାଇଁ କୁହାଯାଇଛି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ମଧ୍ୟମ ଧରଣର ବନ୍ୟା ହେବ ବୋଲି ଆଶଙ୍କା କରାଯାଇଛି। ବ୍ୟୁରୋ ରିପୋର୍ଟ, संपूर्ण न्यूज ओडिया।